केंद्र सरकारनं दोन हजार सत्तेचाळीसपर्यंत भारताला विकसित बनवण्याचं उद्दिष्ट आहे गेल्या अनेक दशकांपासून विकासाच्या मुख्य प्रवाहापासून दूर राहिलेल्या वंचित घटकांच्या विकासाशिवाय विकसित भारत प्रत्यक्षात येऊ शकत नाही असं प्रतिपादन पंतप्रधान नरेंद्र मोदी यांनी केलं वंचित समाजाला आर्थिक सहाय्य उपलब्ध करून पी पीएम सूरज या पोर्टलचा शुभारंभ पंतप्रधानांच्या हस्ते दूरदृश्य प्रणालीद्वारे दुर्� आज करण्यात आला या घटकांना विकासाच्या मुख्य प्रवाहात आणण्यासाठी सरकार सर्वतोपरी प्रयत्न करत आहे काँग्रेसनं कधीच वंचित वर्गाच्या विकासाचं महत्त्व समजून घेतलं नाही अशी टीका त्यांनी केली गेल्या दहा वर्षात केंद्र सरकारनं केलेल्या योजनांचा सर्वाधिक लाभ या घटकाला झाला असून आतापर्यंत या घटकांच्या कल्याणासाठी एक लाख साठ हजार कोटी केले आहेत असंही त्यांनी सांगितलं तसच सरकार प्रयत् राष्ट्रीय मगास आयोग संविधानिक दर्जा मिलाला पंप्रधान हम इस दंश को झेलने वाले लोगों के लिए सम्मानजनक जीवन जीने की व्यवस्था भी बना रहे इस प्रयास के तहत लगभग साठ हजार लोगों को आर्थिक सहायता दी गई है साथियों एससी एसटी ओबीसी वंचित वर्ग को आगे लाने के लिए हमारी सरकार हर तरह से प्रयास कर रही है विभिन्न संस्थाओं से वंचित वर्ग को जो मदद मिलती है इन दस वर्षों में हमने उसे दोगुना किया है अकेले इसी साल सरकार ने एससी समाज के कल्याण के लिए करीब एक लाख साठ हजार करोड़ रुपए दिए हैं हमें इस बात का संतोष है कि हमारे प्रयासों से नेशनल कमीशन ऑफ बैकवर्ड क्लास को संवैधानिक दर्जा मिला है हम इसे भी अपना सौभाग्य समझते हैं कि हमें बाबा साहब आम्बेडकर के जीवन से जुड़े पंचतीर्थों के विकास का अवसर मिला है साथियों वंचित वर्गों के युवाओं को रोजगार और स्वरोजगार के भी भाजपा सरकार प्राथमिकता दे रही है यावेळी पंतप्रधानांनी केंद्र सरकारच्या योजनांचा लाभ घेतलेल्या वंचित घटकातल्या उद्योजकांशी तसंच सफाई कामगारांशी संवाद साधला यात महाराष्ट्रातल्या अहमदनगर जिल्ह्यातल्या नरेश साहेबराव अवचर यांच्याशी संवाद साधला हा नरेश जी जरा हमारी जो कंपनी है बेसिकली वो एग्रीकल्चर वेस्ट वॉटर पे काम करती है। और हमारा एक ही मिशन है की एग्रीकल्चर जो भी वेस्ट वॉटर है उसको हमें बचाना है इसके लिए हमें भारत सरकार की जो स्कीम है असीम अंबेडकर सोशल इनोवेशन मिशन इसके तहत मुझे तीस लाख रुपए की लोन राशि मिली है जिससे मुझे मैंने अपना बिजनेस शुरू कर दिया है लोन से मैंने पूरी मशीनरी वगैरह ली और वहां से अपना कारोबार शुरू कर दिया मैंने इसमें एक इनोवेटिव प्रोडक्ट बनाया है जो सारे किसानों को बहुत फायदेमंद है और वो हर देश के हर किसान को वो अगर वो यूज करता है तो उनके का, काफी सारी जो बेस वाटर है वो बच सकता है हाँ ये इसको मैंने खुद बनाया है और इसके लिए मुझे भारत सरकार से पेटेंट मिला है चलिए नरस जी मुझे कृषि से जुड़े कार्यो में लगे हुए आप जैसे युवाओं का उत्साह अपने आप में बहुत ही खुशी देने वाला है आपकी यात्रा कई ऐसे युवाओं को प्रेरित करती है जो कृषि क्षेत्र में उद्यमी बनना चाहते हैं आपको बहुत, बहुत शुभकामना यावेळी देशातील वंचित गटातील एक लाख उद्योजकांच्या खात्यात सातशे वीस कोटी रुपये थेट जमा करण्यात आले तसंच यांत्रिक सफाई व्यवस्थेसाठी राष्ट्रीय कृती अर्थात नमस्त योजना अंतर्गत असलेल्या सफाई मित्रांना आयुष्यमान आरोग्य कार्ड्स आणि पीपीई किटचं वितरण देखील करण्यात आलं